सिद्धो कान्हू ने समानता की आवाज उठाई। हमें गर्व है कि जन योद्धा टंट्या भील ने हमारी धरती पर जन्म लिया। सिद्धू और कान्हू मुर्मू स्वतंत्रता आंदोलन के दो ऐसे वीर पुरुष हैं जिन्होंने अंग्रेजों के आधुनिक हथियारों को अपने तीर धनुष के आगे झुकने पर मजबूर कर दिया। सिद्धू मुर्मू और कान्हू मुर्मू सगे भाई थे जिन्होंने 1855 और 1856 के संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया। सिद्धू कान्हू मुर्मू का जन्म भोगनाडीह नामक गांव में एक संथाल आदिवासी परिवार में हुआ था, जो कि वर्तमान में झारखंड के साहेबगंज जिले के बरहेट प्रखंड में है। सिद्धू मुर्मू का जन्म 1815 में हुआ था, जबकि कान्हू मुर्मू का जन्म 1820 में हुआ। सिद्धू कान्हू ने 1855-56 में ब्रिटिश सत्ता, साहूकारों, व्यापारियों और जमींदारों के अत्याचारों के खिलाफ एक विद्रोह की शुरुआत की, जिसे संथाल विद्रोह या हूल आंदोलन के नाम से जाना जाता है। संथाल विद्रोह का नारा था, करो या मरो, अंग्रेजों हमारी माटी छोड़ो। 30 जून 1855 को भोगनाडीह में संथालों की सभा हुई, जिसमें 400 गांवों के 50,000 संथाल एकत्रित हुए। इसमें सिद्धू को राजा, कान्हू को मंत्री चुना गया। संथाल विद्रोह भोगनाडीह से शुरू हुआ, जिसमें संथाल तीर धनुष से लैस होकर अपने दुश्मनों पर टूट पड़े, जबकि अंग्रेजों की तरफ से इसका नेतृत्व जनरल लॉयड ने किया। इस मुठभेड़ में 2 दारोगा महेश लाल और प्रताप नारायण की हत्या कर दी गई। इससे अंग्रेजी शासन डर गया। संथालों के कहर से बचने के लिए पाकुड़ में मार्टिलो टावर का निर्माण कराया गया। हालांकि बाद में अंग्रेजों और संथालों की इस लड़ाई में संथालों की हार हुई, क्योंकि ये लोग तीर धनुष से लड़ रहे थे, जबकि अंग्रेजों के पास आधुनिक हथियार थे। इस मुठभेड़ के बाद सिद्धू कान्हू को फांसी दे दी गई। सिद्धू को अगस्त 1855 में पंचकठिया नामक जगह पर बरगद के पेड़ पर फांसी दी गई, जिसे शहीद स्थल के तौर पर जाना जाता है। कान्हू को उनके जन्मस्थल भोगनाडीह में फांसी दी गई। भले ही दोनों भाई संथालों की आज़ादी के लिए शहीद हो गए, लेकिन उनके बलिदान को आज भी याद किया जाता है। हूल क्रांति ने अंग्रेजों को हिलाकर रख दिया था। कार्ल मार्क्स ने इस विद्रोह को भारत की प्रथम जन क्रांति कहा था। आज भी 30 जून को भोगनाडीह में हर साल हूल दिवस पर विकास मेला लगाया जाता है और वीर बंधु सिद्धू कान्हू को श्रद्धांजलि दी जाती है। ब्यूरो रिपोर्ट, दूरदर्शन समाचार, पटना।